الحمد الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الإمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيتي وأهل بيتي وأولياء ملته وعلماء أهل سنته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه آمرا ومخبرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. ایک دفعہ سارے حضرات درود پاک پڑھ کے اپنے جاگنے دا ثبوت دیو. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین. مل کے درود پاک پڑھو. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین. پڑھ لو درود پاک ایک دفعہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. ياد نبي کو دل سے بھلایا نہ جائے گا. ياد نبی کو دل سے بھلایا نہ جائے گا. ياد نبی کو دل سے بھلایا نہ جائے گا. اس کے نبی کو دل سے مٹایا نہ جائے گا. مل کے پڑھ لو. اس کے نبی کو دل سے مٹایا نہ جائے گا. زخمی میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا. تو زخمی میں تو کیا
تیرا سایہ نہ جائے گا کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا دیکھا نہ جائے گا جادے نبی کو دل سے بھلایا نہ جائے گا کہتے تھے بلال شہان کفر سے نام نبی تو دل سے مٹایا نہ جائے گا نام نبی تو دل سے مٹایا نہ جائے گا ذرا مل کے کہہ لو سارے ذرا جاگ کے کہہ لو اپنی زبان تر کر کے کہہ لو نبی دی غلامی دا ثبوت دے لو دل سے نام نبی تو دل سے مٹایا نہ جائے گا نام نبی تو دل سے مٹایا نہ جائے گا دل سے مٹایا نہ جائے گا نام نبی تو دل سے مٹایا نہ جائے گا شاد نبی کو دل سے بھلایا نہ جائے تبارک و تعالی جل جلالہ و اما نوالہ و اعظم شانہ و اما برہانہ و جل جلالہ دی حمد و ثنا حضور تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دی ذات بابرکات لکھ کروڑاں درود و سلام سامعین و حاضرین متشم اجدا نورانی وجدانی پروگرام بسلسلہ ہے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور بسلسلہ ہے شان اولیاء انعقاد پذیر زیر صدارت استاد العلماء حضرت علامہ مولانا محمد مقبول احمد صاحب مد ذل العالی اور میرے تو پہلے خطیب ذیشان مقرر واضع لسان حضرت علامہ مولانا قاری یاسین ندیم صاحب دامت برکات ملک قدسیہ اپنے پیارے انداز دے نال خطاب فرما گئے میں امید کرنا تسی حضرات جڑی بھی چند منٹ دی حاضری ہے بڑی توجہ نال سماعت کر سو اور اپنی زبان نو سبحان اللہ دی صدا دے نال تر رکھ سو اور دل دے وچ گنبد خضرا دا تصور رکھ سو تے انشاءاللہ مدینے دا تاجدار کرم کر دے سی کہہ لو سبحان اللہ علماء جلوہ فروز نے ثنا خان رسول اپنی حاضری لگوا چکے محترم نقیب محفل حافظ عثمان صاحب بڑے
निराले और प्यारे अंदाज दे नाल अपनी हाजरी लगवा रहे। अल्लाह ताला आप लोगों दे इत्थे आना बैठना अपनी बारगाह मुकद्दसा दे अंदर कबूल मंजूर फरमाए। कल के कैनात सदा ते करा जलवा फरोज ने स्टेज ते अल्लाह ताला हुना दे तशरीफ आवरी दा सदका साडे ते रहम करम फरमाए। सामईने मोहतरम ज्यादा वक्त नहीं लवांगा, अल्लाह दा कुरान और नबी दा फरमान चंद मिनट आप दे सामने गोश गुजार करना है। और अल्लाह दे कुरान तू और नबी दे फरमान तू अल्लाह दे वलियां दी शान बयान करनी है। कह लो सुभान अल्लाह। रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लजीना आमनू ए ईमान वालो इत्तकुल्लाह अल्लाह को डरो। रब्बे के नात ने ईमान वाले नु मुखातिब फरमाया कि मोमिनो ए ईमान वालो जिन्हां दे दिलां दे अंदर ईमान मौजूद है उन्हां नु चाहिदा है कि अल्लाह तू डरते रहन। सुभान अल्लाह। कह लो की करण अल्लाह को डरन वकूनु मअस्सादिकीन। और अल्लाह फरमांदा है ईमान वालो अल्लाह तू डरो ते हमेशा सच्चियां दे नाल हो जाओ। किन्ना दे नाल हो जाओ सचियां दे नाल हो जाओ। रब्बे कहना सचियां दी संगत दा हुक्म क्यों दित्ता ही सचियां दे संग रल जावांगे ते की मिलेगा। ते उलमा फरमांदे के जदों अय्यर छेड़ू लेके जांदा है एक दफा कह लो सुभान अल्लाह छेड़ू जदों अय्यर लेके निकलदा है ते छेड़ू दे अय्यर दे नाल रहने वाली भेड़ बकरी कोई भी जानवर जदो तक गिले दे नाल रवेगा अयड़ दे नाल रवेगा छेड़ू दी हिफाजत दे अंदर रवेगा ते भेड़िए दा शिकार नहीं हो सकदा। जदो भी अयड़ दे विचू जानवर जुदा हो जांदा है अलहदा हो जांदा है ओ तो हमेशा भेड़िए ते दरिंदियां दा शिकार हो जांदा है। इसे तरह जदो भी इंसान ईमान वाला अल्लाह दे वलियां ते नबियां दी संगत दे नाल रहंदा है जिवे ओ जानवर जेड़ा अय्यर दे नाल रवे भेड़िए दे शिकार तों बच जांदा है एवें ओ इंसान जेड़ा अल्लाह दे वलियां दे संग विच आ जांदा है ओ शैतान इबलीस दे शिकार होण तों बच जांदा है। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी नारे तहकी शाने औलिया। सामीन मोहतशम अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमांदा पे या अय्युहल्लजीना आमनु तक़ुल्लाहा वकूनु मअस्सादिकीन। सुभान अल्लाह। मिलके कह लो सुभान अल्लाह। रब्बे के नात इरशाद फरमांदा है ईमान वालो अल्लाह को डरो वकूनु मअस्सादिकीन सच्चियां दे नाल हो जाओ। या रब्बे के नात सच्चियां दे नाल हो जावांगी ते की मिलेगा। अल्लाह फरमांदा मेरा कुरान पढ़ सूरह का पढ़ के देख ले जेड़ा वलियां दे नाल रल जांदा है जेड़ा सच्चियां दे नाल हो जांदा है अल्लाह ओदे ते केड़ा करम कर दिंदा है रब्बुल आलमीन नु केड़ा मकाम अता फरमा दिंदा है। रब्बे के नात फरमांदा जरा सूरह का दी तिलावत कर मेरे नेक बंदे अल्लाह दी औलिया रात पिछला पै रही तवज्जो है भाई रात पिछला पैर रात दी तरीकी दी अंदर रात दी अंधेरे दी अंदर शहर छोड़ के जा रहे नहीं जालिम बादशाह जाबिर बादशाह उन्हां ते जुल्म करदा है कहंदा है कि अल्लाह दी तुही दा इकरार करना छोड़ दियो बद मजहब हो जाओ जेड़े मजहब ती असी हां तुसी बेदीन हो जाओ अल्लाह दा कलमा पढ़ना छोड़ दियो नबी दी रिसालत दी गवाही देना छोड़ दियो तुसी बेईमान हो जाओ। लेकिन अल्लाह दे वली जबान तो इकरार करदे पए नहीं अल्लाह दे वली कहंदे ने असी सच्चे लोग आ अल्लाह दी तौहीद दा भी करार करांगी नबी दी रिसालत दा भी करार करांगी जान जांदी ए ते जावे लेकिन अल्लाह दा ना जा सकदा अल्लाह दा ना जुबान तू नहीं जा सकदा। जालिम बादशाह जुल्म कर लई जाबर बादशाह जनाब मुसीबत ते तकलीफ दे रही है रात दे पिछले पैर अल्लाह दे वली अल्लाह दा कुरान फरमांदा है या नौ ने या तेरा ने या ग्यारह ने अल्लाह दे वली तुर पैंदे ने
असी शहर छड़ जाने हां, जाले बादशाह जुल्म करदा पिया है, रात दे पिछले पैर गली दा मोड़ बुलाया है, शहर विचों निकलन वास्ते जा रहे नहीं, एक कुत्ता हजरत दी वकार नजस ते पलीद कुत्ता उना बलियां दे नाल टुर पैंदा है, वलियां नूं पता लगा जानवर पलीद कुत्ता नाल जांदा पिया है, ये ते फौंकेगा लोगां नूं पता चल जाएगा असी गिरफ्तार हो जावांगे। जदों कुत्ते नूं वेखिया अल्लाह दे वलियां ने मना कीता है, तू थकारिया है कुत्तिया दूर हो जा, अगर तू फौंकेगा असी पकड़े जावांगे। अल्लाह दी बारगाह च कुत्ता अर्ज करदा है, मौला कदी सुभान देवे मैं तेरे नेक बंदियां दी बारगाह च अदर कर देवां, मैं अर्ज कर देवां कदी जुबान देवे कदी गोयाई देवे मैं तेरे वलियां दी बारगाह च अर्ज करूं। जदों अल्लाह ने जुबान दीती ओ कुत्ता अपनी जुबान च कहंदा है, ना मैं टोका ते ना मैं भौका ते ना मैं शोर मचावां, नेकां लोगां ते मते मैं भी बख्शिया जावां। कुत्ता कहंदा मैं भौंकण वालिया कुत्तियां विचों नहीं, उन्हां कुत्तियां विचों नहीं जिहड़े बलियां नूं भौंकण वाले ने, बल्कि मैं उन्हां कुत्तियां विचों आ जिहड़े बलियां दे दर ते पहरा देण वाले ने। मुसलमान दा जुमले ते गौर करना, कुत्ता भी वलियां दे मकाम नूं समझदा पिया है, वलियां दी शान नूं समझदा पिया है, वलियां दा अदब पिया करदा है, वलियां दा इहतराम करदा पिया है। तू ते इंसान नहीं जानवर है, पलीद है, कुत्ता है नजस, लेकिन वलियां दे तरह प्या कर दई, वलियां दा अदब प्या कर दई, अर्ज करदा प्या वलियो मैं भौंकण वाला नहीं जे मैं तत्ता नाल तुरदा पिया वा, तुहाडी संगत दा सदका रब मेरे ते भी करम कर देवे। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे सामी ने मोते शाम कुत्ता नाल टुर पैंदा ही, वली जा रहे ने कुत्ता पीछे पीछे चलदा जा रही है, हजरत मालूम हो गई आप कुत्ते नाल भी भैड़ा है, जड़ा वलियां दा अदब नहीं करदा, वलियां दा तराम नहीं करदा, नबियां दी शान बयान नहीं करदा, नबियां दी शान गुस्ताखी करने वाला, वलियां दी शान गुस्ताखी करने वाला, ओ कुत्ते नाल भी ज्यादा बदतर है, एक कुत्ता भी वलियां दा तराम पिया कर दई, वली जांदे पै नहीं, कुत्ता पीछे पीछे उन्हां दी हिफाजत करदा जा रिया है, अल्लाह दे वली जाके घर चराम पे करदे नहीं। अल्लाह रब ने कुत्ते दा जिक्र कुरान अंदर कीता है, मालूम हो गया अगर अल्लाह दे बलियां दे तराम कुत्ता भी कर जावे ते ओदे ते भी रब रहमतां कर दिंदा है, रब उहनूं पलीद रहण देंदा, रब उहनूं पलीद रहण देंदा नहीं। फिर एक और मसला हजरात वाजे हो गया, लोग कहते ने ग्यारहवीं वाले दी ग्यारहवीं दा ना आ गया ते ग्यारहवीं हराम हो गई, बकरे ते गौस दा ना आ गया ते बकरा हराम हो गया, किसी चीज ते किसे ना दा किसे गैर अल्लाह दा ना आवे ते चीज हराम हो जांदी है। आ जरा वेख उस कुत्ते ते वलियां दा ना आया है, ओ वलियां दा कुत्ता है, पलीद भी पाक हो गया है, पलीद पाक हो गया है। असी ते कहने राति पलीद दी अगर वलियां दा नां लग जावे ते पलीद पलीद नहीं रांदा, ते ग्यारहवीं तां पहले ही पाके मिलाद ते पहले ही पाके हर चीज पाके उत्ते वलियां दा नां आ जावे ते होर बरकत आ जावे। वलियां दा कुत्ता बन गया है, वलियां दा कुत्ता बनिया है, वली जाके घर दे अंदर आराम कर दे नहीं, सौ गए नहीं, अल्लाह रब इज्जत ने उस कुत्ते ते करम कीता, कुत्ता दरवाजे ते पारा दिंदा पिया है, पता लग गया अदब एहतराम करने वाले ते वलियां दी बारगाह दा पारा दिंदे नहीं, वलियां दी बारगाह दी हिफाजत करदे नहीं, कुत्ता कलाइयां फैला के बह गया है। अल्लाह रब इज्जत नूं एडी अदा पसंद आई,
अल्लाह फरमांदा वा कल्बुहु बासितुन ज़िराई बिल वसी मुसलमान पता लग गया जेड़ा वलियां दी दरगाह ते पारा देण वाला है, वलियां दा अदब करने वाला है, वलियां दा एहतराम करने वाला है। अल्लाह भी राजी है, अल्लाह दा रसूल भी राजी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर हजरत दी वकार अल्लाह दी औलिया केड़ी शान वाले, केड़ी अजमत वाले। अल्लाह दे कुरान दा दूजा मकाम सुन, रब्बुल इज्जत इरशाद पिया फरमांदी, इन्ना सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमांदा, सफा ते मरवा भी मेरिया निशानियां ने, सफा ते मरवा भी मेरिया, सफा ते मरवा मेरिया निशानियां नहीं। यार अबे कहना सफा ते मरवा तेरी किवें निशानी बन गई। पहाड़ियां होर भी मुल्क दे अंदर बड़िया मौजूद नहीं, दुनिया दे अंदर बड़े बड़े पहाड़ मौजूद नहीं, बड़े बड़े पथरीले पहाड़, बड़े बड़े सोने सोने पत्थर वाले पहाड़ मौजूद नहीं, लेकिन रब्बुल इज्जत किसी होर पहाड़ नूं निशानी नहीं कर रहा। सफा किवें निशानी है, मरवा किवें निशानी है? अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमांदा है, जद हजरत इस्माइल नूं हाजरा सलामुल्लाह अलैहा लेके गई नहीं, हजरत इस्माइल नूं प्यास लगती है, हजरत हाजरा पानी की तलाश, कदी सफा मरवा ते जा रही नहीं, कदी सफा ते चक्कर, कदी मरवा ते चक्कर, कदी सफा ते चढ़दियां नहीं, कदी मरवा ते सवार हुंदियां नहीं, चक्कर लगांदियां पईयां ने अपने बेटे लई पानी तलाश हो रही है। अल्लाह फरमांदा है, मैं पानी ते हजरत इस्माइल दे कदमां विचों जारी कर दिता है। नबी दा कदम लग जावे, पानी जनाब जमीन अपने चश्मे उबल देंदी है, पानी दे अंदर बरकत आ जांदी है। सदियां गुजर गईयां ने, अज भी आबे जमजम शिफा देंदा पिया है। नबी दा कदम लग जावे, पानी अंदर शिफा आ जांदी है, जमीन बरकत वाली बन जांदी है। ते जे वलिया दा कदम लग जावे ते रब फरमांदा, इन सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह। सफा भी मेरी निशानी है, हुण ते मरवा भी मेरी निशानी है। यार रब्बुल इज्जत क्यों निशानी है? अल्लाह फरमांदा है, सफा ते भी मेरी वलिया हाजरा दे पैर लग गए नहीं, मरवा ते भी मेरी वलिया दे पैर लग गए नहीं। ते जिथे बली दा पैर लग जावे, रब फरमांदा है, पहाड़ियां भी मेरिया निशान बन जांदियां। जरा गौर करना, जिथे हजरत हाजरा दे सिर्फ कदम लग जान, ओ ते रब अपनियां निशानियां दसे, ते जिथे अल्लाह दा बली आराम करदा पी होवे, ओ क्यों नहीं रब दियां निशानियां बन जांदा? ते जिथे अल्लाह दे बली आराम करन, ओ निशानियां, ते जिथे नबियां दा ताजदार आराम करदा पी होवे, ओ केडी वड्डी निशानी होएगी? तो मालूम होया, जिथे अल्लाह दे बली आराम करदे ने, ओ जगह ते रब दियां निशानियां ने, ओ जगह ते रब दियां। ते फिर क्यों ना कहिए, निगाहे बली में से तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। निगाहे बली में से तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर। इमाम उलंबिया दा दरबार है पुरनवार ही, इमाम उलंबिया ने फरमाया, सहाबा आओ जरा मैं तुहानू बनी इसराइल दे उस गुनाहगार दी गल सुना देवा, उसका वाकया सुना देवा। सहाबा अर्ज करदे ने, सुना मदनी ताजदारा, सुना हजूर, सुना देवो। खातम नबीसीन रहमत लिल आलमीन शफी अल मुस्नबीन शफी अल मुजरमीन। इमाम उलंबिया फरमा दे ने, ए मेरे सहाबा इकराम, बनी इसराइल दी कौम दा एको बंदा जिन्हें हालात गुनाह कर दिया सारी जिंदगी गुनाह अंदर गुजार दी है,
कभी अल्लाह की इबादत नहीं की, कभी अल्लाह नू याद नहीं किया। मुसलमान जरा तवज्जो करना, अल्लाह दे बलियां दा संग केड़ा फायदा दिंदा है। अल्लाह दे बलियां दी बारगाह च बंदा टुर जावे ते रब केड़ा करम कर दिंदा है। इमाम अलंबिया फरमांदे ने पहले एक कतल किया, फिर दो कतल किए, फिर तीन कतल किए, हत्ता के 99 बंदियां दा कातिल, 99 बंदियां दा कातिल। एक दिन रात नू सुता है, उहनू जनाब ख्याल आया, अल्लाह दा फरमान है इज़ा जा आजा लहुम ला यस्ताखिरून सातम वला यस्तक़दिमून। एक दिन मौत ने जरूर आना, जिंदगी दा चराग गुल हो जाना, एक दिन मरना जरूर है। ये दुनिया दियां नियमतां पहाड़ां ते फजावां छड़ के, ये महल्लात बंगले छड़ के, ये रिश्म वर्गे जनाब बिस्तर छड़ के, आराम दे जनाब कमरे छड़ के, असां कबर दी कुठड़ी अंदर जरूर जाना है। जदों दे दिल ख्याल आ गया उदों खौफे खुदा तारी हो गया, सोचिया जदों मैं अल्लाह दी बारगाह जावांगा रब्बे के नाथ सवाल करेगा, बंदिया मैं तैनू बड़ियां नियमतां दित्तियां, तैनू अनमोल जिस्म दित्ता, तैनू माल दित्ता, मकान दित्ते, बड़ा रिज़्क दित्ता, ते तू फिर मेरी ना फरमानी कीती, ना हक कतल कीते नहीं। बंदे ने सोचिया मैं अल्लाह दी बारगाह च की जवाब देवांगा। ये हजरत दी वकार किसे वेले भी खौफे खुदा आ सकदा है, बंदे दी कदी किसे टाइम भी किस्मत बदल सकदी है। ओदी किस्मत बदल गई, ओदे दिले खौफे खुदा तारी हो गया, सुबह दा सूरत तलू होया, किसे अल्लाह दे नेक बंदे कोल गया है, जाके कहंदे बाबा जी मैं जिंदगी विच बड़े गुनाह कीते ने, मैं 99 ना हक कतल कीते ने, जरा दसो ते सही मेरी तौबा कबूल हो सकदी है कि नहीं। हजरत वकार मेरी तौबा कबूल हो सकदी है कि नहीं हो सकदी। हजरत वकार बाबा जी ने कहा तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह, 99 दा कातिल तेरी तौबा नहीं हो सकदी। ओ जालिमा एडे जुल्म कमाए नी, एडा जबर कीताई, ना हक 99 कतल कीते नी, तेरी तौबा कबूल हो सकदी नहीं। जदों ने ए सुनया उन्हें जनाब आला कड़िया कतल वाला औजार दे नाल उन्हें जनाब उस बंदे ने भी कतल कर दिता, 100 दा कातिल बन गया। फिर कुछ अरसा गुजरिया, मुसलमान मेरे नौजवान भाईओ, हजरत वकार जो फिर रात को सौंदा है, फिर हजरत वकार ख्याल आ गया मैं मरना जरूर है, 100 बंदे दा कातिल हां, रब दी बारगाह च की जवाब देवांगा। अखां चों आंसू जारी हो गए, दिल ते खौफ तारी हो गया, जिस्म कंबिया। मेरे नबी फरमांदे पए ने रब नु दो कतरे बड़े प्यारे ने, इक ओ कतरा जिहड़ा खौफे खुदा दी वजह तू अख विचों गिरदा है रब नु, ओ कतरा बड़ा पसंद है। तू जावे ओ कतरा जिहड़ा काफरां नाल लड़दियां, दुश्मने नबी नाल लड़दियां, दुश्मने खुदा नाल लड़दियां, बंदे दे जिस्म विचों खून दा निकलदा है, रब नु खून दा कतरा भी बड़ा प्यारा है, रब नु ओ आंसू भी बड़ा प्यारा है जिहड़ा खौफे खुदा दी वजह तू निकलदा है। हज़रात दे दोवें कतरे निकलण रब दे महबूब फरमांदे ने, उधरों खौफे खुदा दी वजह तू नौजवान तेरी अखी चो आंसू निकलेगा, उधर रब्बुल आलमीन तेनू माफ फरमा देवेगा। नौजवान तेरी ताकत कितनी है, ऐ नौजवान तू नमाज तू दूर, अल्लाह दे कुरान तू दूर, नबी दियां महफलां तू दूर, फिसको फजूर वे जिंदगी गुजारन वाले हो, जरा गौर करना। मेरे नबी फरमांदे पए नहीं, बुजुर्ग फरमांदे जे जदों नौजवान रात दे पिछले पैर अकल्ला किसे जाते बैठ गए अल्लाह दी बारगाह च रोंदा है, जदों दी अखां विचों आंसू निकलदे ने खौफे खुदा दी वजह तू, बुजुर्ग फरमांदे ने निराए ओ बख्शिया नहीं जांदा, नाल दे कब्रस्तान दे मुर्दियां दे भी गुनाह रब माफ फरमा देंदा। नाराए तकबीर, नाराए रिसाल, नाराए हैदरी, नाराए गासिया, उलमाए अहले सुन्नत। समीर मोहतशम कदी गौर करया कर, ए जिंदगी फानी है, एक दिन मिट जावेगी, ए जदाद माल छड़ के असी कबर दे अंदर जावांगे। पर जाति वकारे दुआ करया करो, रहमत दा दरिया इलाही ते हर दम बगेरा ते ला जेक कतरा बकीश मौला कम बढ़ जावे मेरा। नौजवान
जवान तेरी बड़ी ताकत दी है कदी अल्लाह दे खौफ तो रो के देखते सही रब केडे करम कर देवेगा इंजे ओदे बंदे नु खौफ आ गया अक्के विचों आंसू आ गए जदों अथरू निकले हजरत वकार उने इरादा कर लिया मैं सुबह तौबा कर लवांगा सुबह ही हजरत वकार किसे बुजुर्ग कोल जांदा है बाबा जी मैं 100 दा कातिल हूं एक दफा कह लो सुभान अल्लाह अगर मेरे ते मेहरबानी करो मैनु दसो मैं तौबा करा ते रब माफ करेगा के नहीं बाबा जी अल्लाह वाला सी उन्हें आख्या तेरी तौबा कबूल हो सकती है लेकिन इत्थे नहीं नाल वाली बस्ती टुर जा नाल वाले पिंड टुर जा तेने उन्हां दी बारगाह जाके दुआ कर उन्हां दा वसीला पेश कर रब तेरे ते करम कर देवेगा वसीला पावांगा हजरत वकार अपने पिंड तू निकलिया दूजे पिंड वल जांदा पिया है जांदा किधर पिया है अल्लाह दे बलियां वल जा रही है रास्ते दे विच मौत आ गई मौत आ गई ओ मौत जी दे वास्ते अल्लाह दा कुरान फरमांदा है इजा जा आमा जालू ला यस्ताखिरूना सातां वाला यस्तकदीपू मौत दा वेला आ गया हजरत वकार जदों मौत दा वेला करीब आया बलकल मौत ने जनाब रूह कब्ज़ श्री तू प्रवाद कर गई बलकल मौत ने जान कबल कर ली टुडा लगा हजरत वकार टुडा खा के मुंह दे बल गिरी आए है गुनाहगार तवज्जो है अल्लाह दे वलियां दी शान सुन मुसलमान टुडा लगा जनाब मुंह बल गिर पैंदा है जहन्नम वाले फरिश्ते भी आ गए दोजख दे मलाइका आ जांदी नहीं आके कहंदे ने इनू असीं जहन्नम वल लै जावांगे इन्ने जनाब 100 कतल कीता है बंदा बड़ा गुनाहगार बंदा है बड़ा बदकार आदमी है कोई नेक कम नहीं ओ कहंदे ने असीं आग अजाब वल लै जावांगे जन्नत वाले मलाइका भी आ गए जन्नत वाले फरिश्ते कहंदे ने असीं इनू जन्नत वल लै जावांगे झगड़ा हो गया तजाद पै गया इख्तलाफ हो गया जहन्नम वाले कहंदे ने बंदा गुनाहगार है सौदा कातिल कोई नेक कम नहीं है अमालनामा दे अंदर ये ते जहन्नम दा हकदार है जन्नत वाले कहंदे ने ठीक है सौदा कातिल है लेकिन जानदा है अल्लाह दे बलियां वल पिया सी हो गया होता है अल्लाह फरमाता है चाहे 100 का कातिल है लेकिन जानता हूं मेरे वलियों की तरफ ही रहा था ना ऐ जन्नत वालों इसे जन्नत ले जाओ मलाइका अजीब सवाल करते हैं या अल्लाह 100 का कातिल फिर भी जन्नती अल्लाह फरमाता है इसके कत्ल देखूं या वलियों की तरफ जाना देखूं कौन मासवा देखी जेड़ा सच्चियां दे नाल हो गया ओदा बेड़ा बिल्के कह लो दा बेड़ा तो इसलिए अल्लाह अल्लाह किए जाने से उन्हें दरूद च भी सकून मिलता है उन्हें सलाम च भी इत्मीनान मिलता है उन्हें दरबारा ते भी इत्मीनान मिलता है कदी सज्जे कदी खब्बे बड़ा बेचैन बड़ा बेकरार अल्लाह के बलियों का रब ने ताकतें अता फरमाई हुई है शेरे रबानी बैठे नहीं नीची नजरें कुल की खबरें सुभान अल्लाह ओ मुल्ला जनाब मुनकर हजूर दा ते हजूर दे गुलामां दा ऐदरू कदी वेख कदी सजियों कदी खबियों आखिर करो नु कुछ नजर ना आया जान लगा शेरे रबानी रहमतुल्लाह ताला ने अपने मुरीद नु फरमाया ओ काका जा ना दरा ए मौलवी नु बुला के लिया काके और गए मुरीद सरकार दा गया हजूर गौसे शेरे रबानी दा मुरीद गया आपने फरमाया ओ मुल्ला किधर आया साहिब चल मेरे पीर बुलांदे पेने हजूर बुला रहे
सरकार शेरे रबानी बुलाते पे मुला आ गया सामने बह गया हजूर शेरे रबानी फरमाया मौलवी किधर आया सा मौलवी आकर लगा हजूर गल सच्ची है मैं दरबारा नू मनन वाला कोई नहीं मैं नहीं जे मनदा दरबारा ते मजारा नू फरमाया आया क्यों सा खुश होके कह ले सुभान अल्लाह एक केड़ा जाल ला के बांधे कि जेड़ा आउंदा है इन्हां दा गुलाम बन जांदा है मैं तो सिर्फ वो जाल वेखण आया जलिया जाल नजर आ रही उन्हें आखिया जी मैं कुछ नजर ही नहीं गया हजार बंदे दा मुकाबला करने वाले हिजरत दी रात हजूर दे हुजरे दा मुहासरा करके खलोते रहे तवज्जो है इतने नौजवान जिन्हें अबू जाल उतवा सहबा वगैरह लांती सन तलवारा लेके हजूर दे हुजरे दा मुहासरा करने वाले खलोते रहे ते मेरा नबी उन्हां दे कोलों गुजर गया मेरे नबी दी ज़बान ते यासीन वल कुरानिल हकीम अल्लाह दे कुरान दी तिलावत इल्लाका लमिनल मुरसली सोना नबी यासीन दी तिलावत करदा गुजर गया ते उन्हां नूं मेरा नबी नजर आया कोई नहीं मेरे नबी ने मुठ उठाई मिट्टी दी उधर फेंकी सारिआं दे सिरां विच पै गई अखां विच पै गई जागदे खलोते सन नौजवान सन शाहदौर सन नवीआं तलवारां लैके खलोते सन लेकिन मेरा नबी दरमियान विचों गुजर गया किसे नूं नजर आया गुलामां नूं अज वी नबी दिसदा है ते मुनकरां नूं उदों वी नहीं दिसिया ते अज वी नहीं दिसदा अज वी मुनकरां दे वडकियां नूं उदों कोई नहीं दिसिया अज कदों दिसे पई आपने फरमाया कुछ नजर आया फरमाया मुनकरां नूं नजर आउंदा वी कोई आपने फरमाया कुछ वेखणा चाहुंदा है हजूर आया ते इसे लईए नौजवानों तवज्जो है जुमला जाया ना करे आजे तवज्जो करे आजे आपने फरमाया कुछ वेखना चाहना है हां हजूर आया सा आपने वो से मुरीद नु आख्या काका जरा पानी ले आ ना काका जरा दरबार दा लंगर ले आ तो थानू पता दरबार दे लंगरां दी इक अपनी शान है एडा लजीज एडा प्यारा एडा सोना लंगर मिट्टी दे प्याले दे अंदर मुरीद ने पानी लियांदा शेर रबानी फरमाया मौलवी दरा करीब आ मैं तनु दसा इना मजारा ते रब दा केड़ा करम है केड़ा जाल है जेड़ा तनु दिसिया नहीं मौलवी नु कोल फाया अता हया दी सूरत च पाया आप भी बह गए मौलवी दे गोडे अपने घुटनियां दे नाल लाए मौलवी ने आखिया मुल्ला पानी पी मुल्ला ने अपने हाथ दे पानी दा प्याला रखिया मेरे पीर शेर रबानी हजूर दे गुलाम ने सरकार शेर रबानी शेर मोहम्मद शरदपुरी रहमतुल्लाह ताला लई नहीं फरमाया मुल्ला जी पानी पी लो हुण मुल्ला दा अंदाज फरमाया पानी पी नकीबे महफिल हाफिज़ उस्मान साहब तवज्जो करना नकीबे महफिल तवज्जो चाहांगा सना खान रसूल थोड़ी तवज्जो शामीन थोड़ी तवज्जो चाहांगा शेर रबानी ने फरमाया मुल्ला पानी ते पी हुण मौलवी हुजूर ने शेर रबानी ने इंदे हाथ चाया सरकार ने ते ओदे सज्जे मोढे ते रख दित्ता उधरू फरमाया पानी पी हुण जदों हजूर ने हाथ रखना मौलवी ने पानी ते नजरां जमा लेनी सरकार ने हाथ चाणा उन्हें नजरां उठा लेनिया आपने हाथ रखना उन्हें नजरां जमा लेनिया एक बार भी होया दो बार भी होया जदों तीसरी बार हुई तो मौलवी दी चीख निकली मौलवी जनाब चीख पिया ओए आपने फरमाया जलिया होया की यही कहंदा है हजूर जदों तुहाडा हाथ मेरे कंधे ते आउंदा है रब्बुल अर्श दे जलाल दी कसम है मैनूं पानी दी लैणा च हजूर दा रौज़ा नजर आ जांदा है सोना तेरा हाथ मेरे कंधे ते आउंदा है मैनूं पानी दी लैणा च सूरते मुस्तफा नजर आ जांदी है आपने फरमाया जलिया ले आ जाल ही जिहड़ा सी लोगां नूं फसा ले
लेकिन मदीना विखा देते बैठे लाहौरे चुनते मदीना विखा देते बैठे अजमेर शरीफ चुनते पर मदीना विखा देते बैठे जनाब अजमेर के टिबिया ने मदीना विखा देते बैठे गढ़ बिराजे होंगे त्यार फादा सुल्तान मदीना विखा देता है। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले, ये तो अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं, हर हर किसी पे खुलते नहीं ये भेद कभी, अल्लाह वाले हैं जो हर चीज बता देते हैं। सुभान अल्लाह। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाहा वकूनू मस्सादिकीन। अल्लाह फरमांदा है ना बलियां दा मकाम ही जताए ते इन्हां दी संगत इख्तियार कर लो दीनो दुनिया च कामयाब हो जाओगे। अला इन्ना औलिया अल्लाह है ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह दे वलियां दी शान अल्लाह दा कुरान बयान कर रहा है। अल्लाह ताला आप लोगों का आना सुनना अपनी बारगाह कबूल मंजूर फरमाए। भाई शबीर हुसैन भाई कदीर हुसैन उन्होंने तमाम अपनी बारगाह कबूल मंजूर फरमाए। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।